Hello everyone, so welcome back to my channel. So in this video we will do top 10 MCQs of chapter number 4, organization of data. So firstly, if you want to solve these questions by yourself, I am providing you link in the description box. By that link you will get PDF of these questions, so you can solve it by yourself. But the solution of these questions you will get only on this channel. So let's start the video. So first question is, which of the following is objective of classification? So इसमें से कौन सा objective है classification का? So first is simplification. Yeah, this is also the objective of classification, that कि हमारा data simplify हो जाता है, हमें बहुत small amount में बहुत brief description मिल जाती है. Secondly, briefness. So yeah, हमें small amount में brief description मिल जाती है, so briefness भी है. Comparability, data compare करना easy हो जाता है, हमें different data को compare करना easy हो जाता है. So all of these are the objective of classification. Simplify भी हो जाता है data, briefness हो जाती है, small amount में हमें brief description मिलती है, compare करना data easy हो जाता है. So all these are objectives of classification. Now next question is, classification of data on the basis of time period is called. So geographical classification, no. So geographical तो किसके basis पे होता है? Location. Next is chronological. So yeah, chronological is the classification of data on the basis of time. फिर भी हम सारे पॉइंट्स देख लेते हैं. क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन, क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन कौन सी होती है? जिसमें हमें क्वालिटी बताती है. नेक्स्ट इज क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव में जिसमें क्वांटिटी हो. सो हमने सारी देख ली, सो द करेक्ट आंसर इज क्रोनोलॉजिकल डाटा. ठीक है, सो हमने टाइम के बेसिस पे पूछे थे, टाइम के बेसिस पे तो क्रोनोलॉजिकल डाटा ही है. सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ फैक्ट दैट कैन बी मेजर्ड इन द फॉर्म ऑफ नंबर्स. So first is frequency, no, frequency is not a characteristic. Second is variable and attribute. So variable and attribute दोनों ही हैं characteristics. Variable किस में होता है? Numbers में. And attribute किस में होता है? Quality में. किसी की कोई quality है उसको हम attributes कहते हैं, और numbers के basis पे variable होता है. So B option is right. इन्होंने हमें numbers के basis पे पूछा था, कौन सी characteristic is a fact that can be measured in the form of numbers. So that is variable. अगर इन्होंने पूछा होता quality, so that is attribute. So B option is right. Now next question is, so a series in which every class interval excludes items corresponding to its upper limit is called. So कौन सी series होती है वो? Exclusive series होती है. Why? Because देखो, exclusive series कौन सी series होती है? यही होती है 10 to 15, 15 to 20, जिसमें मतलब कि upper limit next lower limit के equal होता है. ठीक है, तो इन्होंने बोला है अ सीरीज इन विच एवरी क्लास इंटरवल एक्सक्लूड्स आइटम्स, मीन्स इसमें corresponding to its upper limit, जो उसकी upper limit होती है वो इसमें नहीं होती. अगर हमें कोई value आ गई 15, तो 15 हम इसमें नहीं डालेंगे, 15 हम next वाले में डालेंगे, इसमें डालेंगे हम 15. So क्या करते हैं, ये upper limit की item को exclude कर देता है, जो upper limit का जो number होता है उसको exclude कर देता है. ऐसे ही अगर 9 to 10 होता, 10 to 11 होता, तो हम इसमें 10 इसमें डाल दें, ना कि इसमें. So this is what they are saying. So exclusive series is the answer. Now next question is, so an open-ended series is that series in which. So सबसे पहले open-ended series कौन सी होती है? जो below से start हो, like below 5, और ख़त्म किस पे हो? Above पे, like 20 and above. So बीच में जो भी values होंगी वो तो intervals के बीच में ही होंगी, like 5 to 10. But यहाँ पे जो first और last item है वो below और above है. This is the first and this is the last. So उन्होंने बोला है lower limit of the first क्लास इंटरवल इज मिसिंग. सो या इन दिस लोअर लिमिट फर्स्ट क्लास इंटरवल की मिसिंग है, ओनली अपर लिमिट दी हुई है 5. सो ए ऑप्शन भी राइट है. अपर लिमिट ऑफ द लास्ट क्लास इंटरवल इज मिसिंग. सो या इसकी भी अपर लिमिट मिसिंग है, इसमें सिर्फ लोअर लिमिट दी हुई है हमें 20, अबव लिखा हुआ है तो हमें पता तो नहीं इसकी अपर लिमिट क्या है. सो लोअर लिमिट और अपर लिमिट मिसिंग होती है इसमें, फर्स्ट एंड लास्ट क्लास इंटरवल की. सो सी आंसर इज राइट, बोथ ए एंड बी दोनों ही सही हैं, कि इसमें लोअर लिमिट ऑफ द फर्स्ट क्लास इंटरवल इज मिसिंग एंड अपर लिमिट ऑफ द लास्ट क्लास इंटरवल इज मिसिंग. सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सो फॉर्मूला फॉर फाइंडिंग मिड वैल्यू इज गिवन बाय. सो मिड वैल्यू का फॉर्मूला क्या होता है? लोअर लिमिट प्लस अपर लिमिट अपॉन 2. सो सिंपल डी ऑप्शन इज राइट, इसमें कुछ समझने वाली बात तो नहीं है. मिड वैल्यू का फॉर्मूला क्या होता है? So D option is right. So now next question is, according to Tally bar method, which of the following symbols indicate the frequency of 5? So इसमें से किसकी frequency 5 है? So Tally marks हम कैसे बनाते हैं? 1, 2, 3, 4 and 5. So जिसकी ये वाले symbol होएगा वही frequency 5 होएगी. So इसकी frequency तो 6 है. 1, 2, 3, 4, 5 and 6.
इसकी फ्रीक्वेंसी 4 है, 1 2 3 4 1 2 3 4 5, या इसकी फ्रीक्वेंसी 5 है, सो सी ऑप्शन इज राइट. सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सो इन अ सीरीज द नंबर ऑफ टाइम्स एन आइटम अकर इज नोन एज. सो जितने टाइम्स एक आइटम अकर होती है उसको क्या कहते हैं, उसको हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं. तो कन्फ्यूजन कहाँ आता है, क्लास फ्रीक्वेंसी और फ्रीक्वेंसी में क्या फ़र्क है. सो फ्रीक्वेंसी वो होती है जो अबव एक आइटम हो, लाइक कोई भी 15 एक्स हो और इसकी फ्रीक्वेंसी क्या हो 2, दिस इज फ्रीक्वेंसी. अब जब रेंज आ जाए लाइक 10 to 15, इसकी क्या है फ्रीक्वेंसी 2 है. सो ये क्या होती है, दिस इज क्लास फ्रीक्वेंसी. मतलब अगर कभी अबव रेंज आ जाए, रेंज के आगे जो फ्रीक्वेंसी होती है वो क्लास फ्रीक्वेंसी होती है. और जो नॉर्मल डिस्क्रीट सीरीज कह देते हैं जिसको, हमें डिस्क्रीट सीरीज में हमारी फ्रीक्वेंसी होती है, और जो रेंज वगैरह होता है वहाँ पे हमारी क्लास फ्रीक्वेंसी होती है. ठीक है, सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सो द डिफरेंस बिटवीन अपर लिमिट एंड लोअर लिमिट ऑफ अ क्लास इज नोन एज. सो अपर लिमिट और लोअर लिमिट के बीच का डिफरेंस क्या होता है, इसको क्या कहते हैं, मैग्नीट्यूड कहते हैं. रेंज क्या होता है, रेंज जैसे 10 to 15 है, रेंज इज द डिफरेंस बिटवीन द लोअर एंड अपर. इसकी कोई बात नहीं, इसमें गलती से बोल दिया था, लाइक कोई भी सीरीज है 5 10 15 20 25, रेंज क्या होता है, हाइएस्ट माइनस लोएस्ट. ठीक है, रेंज इज दैट. फ्रीक्वेंसी तो पहले बताया था, फ्रीक्वेंसी क्या होती है, क्लास लिमिट्स, दीज आर क्लास लिमिट्स लाइक 10 to 15, लोअर लिमिट एंड अपर लिमिट बोथ आर क्लास लिमिट्स. ओके, सो नाउ क्लियर है. मैग्नीट्यूड क्या होता है, लोअर लिमिट माइनस अपर लिमिट इज नोन एज मैग्नीट्यूड. सो इसमें मैं यही पूछा गया, डिफरेंस बिटवीन अपर लिमिट एंड लोअर लिमिट इज ऑफ क्लास इज नोन एज सो मैग्नीट्यूड. सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सो विच ऑफ द फॉलोइंग इक्वेशंस इज करेक्ट. सो या दिस क्वेश्चन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. सो सबसे पहले इसमें एस का क्या मतलब है, आर का क्या मतलब है, और एन का क्या मतलब है. सो एस इज साइज ऑफ क्लास, आर मीन्स रेंज, एंड एन मीन्स नंबर ऑफ क्लासेस. सो तीनों में क्या रिलेशन है, साइज रेंज और नंबर ऑफ क्लासेस में. डी पार्ट इज करेक्ट, दैट साइज इज इक्वल टू रेंज अपॉन नंबर ऑफ क्लासेस. सो दिस इज फॉर्मूला, ये आपने लर्न करना है. सो दिस इज ऑल अबाउट टुडे. आई होप सो ईच एंड एवरी पार्ट इज क्लियर टू यू ऑल, एंड इफ यू हैव एनी क्वेरी यू आर फ्री टू आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन. And for more, do subscribe to my channel. Thank you.